यार ये लड़का एक एरोप्लेन लेकर आया और जब उसने इसे नीचे रखकर चलाया तो वो काफी तेज स्पीड से दौड़ रहा था, लेकिन वो उड़ नहीं रहा था। तो इसलिए बच्चा परेशान होकर वहीं बैठ गया। कुछ देर बाद वो बच्चा मेरे पास आया और उड़ने वाले प्लेन मंगाने लगा। इसलिए मैं सोचने लगा कि उसके लिए कैसी प्लेन लाऊं। तभी मेरे दिमाग के अंदर एक आइडिया आया। फिर वो मैं लेकर तो आ गया, लेकिन इसको खोलने से पहले अगर आपको भी एरोप्लेन पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो ये है वो शानदार सा एरोप्लेन। इसके साथ ही रिमोट मिला जिसके अंदर टोटल 2 सेल लगते हैं। इसमें आगे की साइड एक पायलट बैठा है, इसके नीचे की साइड 2 बड़े और आगे की तरफ 2 छोटे टायर लगे हुए हैं। इसमें टोटल 4 बूस्टर लगे हुए हैं और इसकी बिल्ड क्वालिटी तो काफी मजबूत है। फिर मैंने इसे ले जाकर उस बच्चे को दिया तो वो इसको लेकर काफी खुश हुआ। अगर आपको भी एरोप्लेन चाहिए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट पे अपना नाम लिख दें।